बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कंस्ट्रक्शन टॉक्स में खुश आमदीद। आज अभी हम साइड से निकलने लगे हैं तो ये बहुत तेज़ आंधी आई है और उसके बाद काफ़ी तेज़ बारिश होनी स्टार्ट हो गई है। हम आपको दिखाते हैं। अभी हम वापस जा रहे हैं तो आप देखें बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है। रास्ते में काफ़ी सारे दरख्त भी टूटे हुए थे और काफ़ी जो है पानी खड़ा है रोडों के ऊपर। बहुत ज़्यादा बारिश हुई है तो चलिए आपको रास्ते में दिखाते हैं।